दोस्तों ये है W9 अल्ट्रा स्मार्ट वॉच। ये एप्पल वॉच सीरीज 9 की कॉपी है। इस बॉक्स में हमें जो है एक वायरलेस चार्जिंग केबल मिल जाती है और इसके स्ट्रैप मिल जाते हैं और हमें मिलती है हमारी वॉच। इस वॉच की बिल्ड एंड डिजाइन की बात करें तो यहाँ पर हमको मेटल मिलता है जो कि सॉलिड क्वालिटी लगती है और पीछे हमको ग्लासी से फिनिश मिलती है। यहाँ पर हमको दो बटन मिल जाते हैं। ये क्राउन है जो रोटेटिंग वर्किंग है और ये बटन मिलता है और इसके अलावा हमें यहाँ पर स्पीकर की मिल जाती है और ये इसका माइक है। और दोस्तों इसमें जो है आप कॉलिंग कर सकते हैं लेकिन इसकी ऑडियो इतनी अच्छी नहीं है। इसके फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर आप बेसिक से फीचर मिलते हैं, ज़्यादा कुछ मिलता नहीं है। यहाँ पर आपको जो है कैमरा कंट्रोल मिल जाता है, कैलकुलेट